साथियों नमस्कार, मैं हूं अखिलेश कुमार और आप देख रहे हैं अखिलेश रिसर्च। सच्चाई हमेशा हंसी के रूप में सामने आती है, बस उसे पहचानने की जरूरत होती है। देश में दो ही लोगों पर सबसे ज्यादा हंसा जाता है, एक नेता पर और दूसरा कॉमेडियन पर। यह कहानी मजेदार तो है, लेकिन इसके भीतर एक गहरी सच्चाई भी छिपी हुई है। हम सब हंसी के बहाने बहुत कुछ छुपाते हैं, लेकिन अगर ध्यान से देखा जाए तो हंसी सिर्फ मजाक नहीं, एक चेतावनी होती है। यह कहानी भी उसी चेतावनी का एक रूप है। जिंदगी में कभी कभी हमें हंसी के बहाने मिलते रहते हैं। नेताओं के वादे और कॉमेडियन की सच्चाई में फर्क बस इतना है, एक दिखावा करता है और दूसरा अपनी असलियत को छुपाता नहीं। लेकिन क्या हम जानते हैं, हंसी अक्सर छुपी हुई सच्चाई का आईना होती है। कभी हम किसी नेता के झूठे वादों पर हंसी उड़ाते हैं, तो कभी किसी कॉमेडियन के मजाक पर। लेकिन अगर गहराई से सोचें तो क्या वाकई हमारी हंसी सिर्फ मजाक होती है, या हम बिना जाने अपने खुद की सच्चाई से रूबरू हो जाते हैं। अगर आप हंसी में अपनी सच्चाई छुपा सकते हैं तो वह सच्चाई आपको कभी डूबने नहीं देगी। देश में चुनाव आ रहे थे, नेताओं का दौर था। नेताजी ने बड़े जोर शोर से घोषणा की, बड़े बड़े वादे करने लगे। मंच पर खड़े होकर उन्होंने कहा, हम इस गांव में हर घर में बिजली देंगे, सड़कें बनाएंगे, पानी की टंकी लगवाएंगे और हर व्यक्ति को रोजगार देंगे। राशन फ्री में मिलेगा, किसानों को 2000 रुपया मिलेगा। देश में बदलाव आएगा। लोगों की तालियों की आवाजें गूंजने लगी। उम्मीदों का आलम था, मानो अब सब कुछ बदलने वाला हो। चुनाव खत्म हुआ, नेताजी जीत गए। अब वही नेताजी फिर से उसी गांव में आए। वह फिर से मंच पर खड़े हुए और बोले, हमने आपका हर वादा पूरा किया। अब इस गांव में हर घर में बिजली है, आपको राशन मिल रहा है, सड़कें बनी हैं और पानी की टंकी भी तैयार है, बस पानी आने वाला है। लेकिन अचानक भीड़ में से एक व्यक्ति खड़ा हुआ और बोला, नेताजी सड़क तो है, पर सड़क गड्ढों से भरी हुई है। बिजली भी आती है, कभी नहीं आती है। पानी टंकी में नहीं, गड्ढों में बहता है। लोग हंसी से लोटपोट हो गए। नेताजी ने मुस्कुराते हुए कहा, यह गड्ढे और मुश्किलें तो हम सभी के विकास का हिस्सा है। लेकिन जनता ने पलटकर जवाब दिया, अगर विकास का यही मतलब है तो हम गड्ढों में ही रहना पसंद करेंगे। सारा गांव हंसी से गूंज उठा और नेताजी चुप हो गए। अब दूसरी तरफ एक कॉमेडियन था जो हर हफ्ते अपने स्टेज पर हंसी के ठहाके लगाता था। एक दिन वह गांव में आया और नेताजी के घर चाय पीने गया। नेता ने कहा, तुम कॉमेडियन लोग तो सिर्फ हंसी मजाक करते हो, असल काम क्या जानते हो? कॉमेडियन हंसते हुए बोला, हम हंसी के जरिए खुशियां बांटते हैं, और तुम अपने झूठे वादों से सिर्फ लोगों को दुख देते हो। नेता हक्का बक्का हो गया और बोला, तुम लोग तो बस नाच गाने में माहिर हो, कामकाजी जिंदगी का तो पता नहीं। कॉमेडियन मुस्कुराते हुए बोला, हम नाच गाना करते हैं, लेकिन वो हमारी आत्मा की खुशी होती है। और तुम झूठ बोलने के अलावा और क्या करते हो? कभी सोचा है, कॉमेडियन की हंसी तो सच में दिल से निकलती है, जबकि नेता की हंसी तो सिर्फ कैमरे के लिए होती है। नेता के वादों की हंसी और कॉमेडियन के मजाक की हंसी में फर्क सिर्फ इतना है कि एक अपनी बातों से लोगों को भ्रमित करता है, जबकि दूसरा अपनी सच्चाई से लोगों को जागरूक करता है। कहानी का निष्कर्ष यही है कि हमें अपनी हंसी पर गौर करना चाहिए। नेता और कॉमेडियन दोनों ही हंसी का कारण बनते हैं, लेकिन अगर हम गहराई से समझें तो दोनों ही अपनी अपनी जगह पर एक बड़ा संदेश देते हैं। नेता अपने वादों से लोगों को धोखा देते हैं, जबकि कॉमेडियन अपने शब्दों और हंसी के जरिए समाज को आईना दिखाते हैं। हंसी में बस एक फर्क है, एक हंसी आपको आंखें खोलने के लिए होती है और दूसरी हंसी आपको बहलाने के लिए। यह कहानी हमें यह सिखाती है कि हम सभी के अंदर एक नेता और एक कॉमेडियन छुपा होता है। नेताओं की तरह हम कभी अपने वादों को भूल जाते हैं, और कॉमेडियन की तरह हमें अपनी सच्चाई से डर नहीं लगना चाहिए। हंसी का मतलब केवल मजाक नहीं होता, यह समाज की हकीकत को भी दर्शाता है। कॉमेडियन ने मुस्कुराते हुए कहा, हमेशा अपने दिल की सुनो, क्योंकि दिल की सच्चाई कभी झूठ नहीं बोलती। वहां खड़े लोग यह सुनकर हंसी से लोटपोट हो गए। एक आदमी ने कहा, अगर कॉमेडियन लोग इतना अच्छा काम करते हैं
तो ये नेता अपने झूठे वादों के साथ किस काम के। हंसी से कभी मत भागो, क्योंकि हंसी में छिपी सच्चाई होती है। जो हंसी आपको कमजोर बनाती है, वही हंसी आपको समझदार भी बनाती है। तो अगली बार जब आप किसी पर हंसे, तो याद रखिए कि हंसी सिर्फ मजाक नहीं होती, यह समाज की सच्चाई का आईना होती है। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय भीम, जय संविधान।